Hello students, how are you? My name is Sawani Hiran. Okay, and today we will start with our first lecture of chemistry standard 11. Okay, you all are warmly welcome. Okay, so now we will not waste our time as we are already late. So now let's do what we will see in this chemistry. Okay, what we will see in this chemistry. So in standard 11 there are 14 chapters. There are 14 chapters. Okay, and in that we will start with the first chapter, and the name of the chapter is some basic concepts of chemistry. Okay, so first of all we will start with this chapter. It's a very easy one. Okay, and like in the introduction portion, as we are aware about the chemistry, okay, so now some basic concepts of chemistry. Okay, let me introduce myself. My name is Sawani Hiran. Okay, I will take your chemistry. I have completed my M.Pharm from the BITS Pilani. Okay, and I'm proud of it. Next one, I have done M.Ed. Okay, and 6 to 7 year experience. Okay, even we have a good team. As I am just, let me tell you about something. Like, we have a Vishnu sir in the mathematics who has like around 20 year of experience, maybe. I don't know exactly, but near about. Okay, and Pranav sir will take your physics engineer. Okay, so we have a good team and we are ready and we are eager to put you forward in your career. Okay, so last year JE result is still pending, but before that last year, okay, like next to last year, I think our students got admission, one student has taken admission into SVNIT. Before that, one has given NEET and successfully he has cracked it, and right now he is in MBBS in civil Surat. Okay, so we have a good history of our results. We are here to just help you. Whenever you have any kind of doubt, you can just call us, you can just WhatsApp us. We are ready to solve that. Okay, here we will provide you each and everything. We will try to make you better. Okay, so right now we are not going to in a detail in this all kind of introduction portion, but you should know about the faculties and our results. Okay, that's why I have told it to you. Now let me start with the chapter number one. So during in the initial stage, introduction portion is given, but as we are knowing that we will cover our introduction at the last. Okay, let me explain you how question will be asked. What do you mean by chemistry? What do you mean by chemistry? Classify it. Means what I just want to say, in initial stage we should know about the chemistry. Okay, so as we are knowing that
सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए, यू हैव चूजन साइंस एज योर करियर, सो व्हाट डू यू मीन बाय साइंस? सो एज वी आर नोइंग दैट साइंस इज अ बेसिक कॉन्सेप्ट टू अंडरस्टैंड अवर नेचर, एज अराउंड अस लॉट्स ऑफ थिंग इज गोइंग ऑन. ओके, सो व्हाई दे विल हैपन, ये सारी चीजें क्यों हो रही है, उसमें क्या होता है, कौन से कॉन्सेप्ट से थियरी कौन सी लगाएंगे. सो ये जो है बेसिक साइंस है. ओके, और अगर मैं बात करूँ साइंस की, तो साइंस इज बेसिक नॉलेज टू अंडरस्टैंड नेचर. ओके, और अगर हम साइंस की बात करें तो इसके अंदर भी हम जो है पढ़ने वाले हैं केमिस्ट्री, फिजिक्स, बायोलॉजी. ओके, देन आई कैन से फिजिकल केमिस्ट्री. ओके, सो दिस ऑल द थिंग्स वी आर गोइंग टू स्टडी. ओके, देन जूलॉजी इज देयर, बॉटनी इज देयर. ओके, इंडस्ट्री, इंडस्ट्रियल साइंस, एनवायरमेंटल साइंस. ये सब जो चीजें हैं वो हम यहाँ पे अच्छे से पढ़ने वाले हैं. ओके, तो नाउ व्हाट डू यू मीन बाय केमिस्ट्री? अगर मैं आपको बात करूं, व्हाट डू यू मीन बाय केमिस्ट्री एंड क्लासिफाइंग? ओके, सो बेसिकली केमिस्ट्री इज द ब्रांच ऑफ, केमिस्ट्री इज द branch of science. Okay, chemistry is the branch of science which deals with the which deals with like constituents of matter. Constituents of matter. Next thing is that, okay, constituents of matters that are atom and molecules. After that, what we can say? After that, then properties of that matter. And interaction of matter. Interaction of matter. In another way, okay, in other way, what I can say, simply I can write like that, chemistry is the science of atom and molecules. Let me explain you nicely. Suppose you have a water in one glass. So now, how chemistry will see this water? So what is the constituent particles of it? Means what elements are there which are present into this water? So I can say constituent particles is H2O. What are the properties? So I can say boiling point is around 100 degrees Celsius. Melting point is around 0 degrees Celsius. Freezing point is near about 0 degrees Celsius. Okay, so these all are properties of H2O. Now, H2O can react with the acid, base. What will happen if I will add salt into it? So these all the things are interaction of matter. H2O ki interaction baki sabke saath kaisi hai? तो ए पॉइंट ऑफ व्यू अगर हम लोग साइंस की स्टडी करें तो उसको हम लोग क्या बोलने वाले हैं बच्चों? तब उसको हम लोग बोलने वाले हैं केमिस्ट्री. सॉरी. ओके, सो नाउ एज वी आर नोइंग दैट केमिस्ट्री इज द साइंस ऑफ मॉलिक्यूल एंड एटम्स. ओके, केमिस्ट्री विल डील्स विद द कंस्टिट्यूएंट्स ऑफ मैटर. ओके, प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर एंड इंटरेक्शन ऑफ मैटर. ये मैं एक्सप्लेनेशन दे रहा था कैसे है ये. ठीक है, आप अपनी आसपास कोई भी चीज देखो,
और आप जस्ट ये सोचने की ट्राई करो, सपोज ये मेरे पास ये जो है पेन है, सो ये किससे बनी हुई है? प्लास्टिक है, ग्लास है, स्टील है, क्या है? ठीक है, इंक है, इंक में ऐसा क्या रहता है? ये ब्लू कलर की ही क्यों चलती है? ठीक है, तो ये सभी जो है वो पॉइंट ऑफ व्यू जो है वो किसके है भाई? केमिस्ट्री के है। ठीक है, ना इम्पोर्टेंस ऑफ केमिस्ट्री, अब मुझे आपको ये सिखाना है व्हाट इज द इम्पोर्टेंस ऑफ केमिस्ट्री। ओके, लेट्स स्टार्ट। सेकंड थिंग इज इम्पोर्टेंस ऑफ केमिस्ट्री। नाउ जस्ट नाउ लिसन, व्हाट इज द importance of this chemistry. Okay, so chemistry is in a center. Okay, so I can say chemistry plays a central role in science. Chemistry will play a central role in science and is often intervene, means we can correlate this chemistry with other branches, of science. हम बाकी साइंस के साथ भी इसको जोड़ सकते हैं, जैसे फिजिक्स है तो फिजिक्स को हम लोग केमिस्ट्री के साथ जोड़ सकते हैं, आपका बायोलॉजी है तो बायोलॉजी को अच्छी तरह से हम लोग इसके साथ जोड़ सकते हैं। ठीक है, हम कोई भी चीज है, वहां पे हम अपनी केमिस्ट्री यूज कर सकते हैं। इट्स एज लाइक डाइवर्स एरिया। प्रिंसिपल्स ऑफ केमिस्ट्री आर एप्लीकेबल, प्रिंसिपल ऑफ केमिस्ट्री आर एप्लीकेबल इन द डाइवर्स एरिया, इन द डाइवर्स एरिया सच एज weather patterns, the next thing is that functioning of brain, ऐसी सब चीजें हैं उसको समझने के लिए। जैसे तूफान आने वाला है तो केमिस्ट्री जो है वो बताएगी कि उसके थोड़े बहुत प्रिंसिपल है फिजिक्स के साथ मिलके, ये बता सकती है कि वेदर की पैटर्न कैसी होगी। फंक्शनिंग ऑफ ब्रेन बायोलॉजी के साथ ही आपको ये बता देगा कि आपका ब्रेन काम कैसे करता है, एंड ऑपरेशन ऑफ कंप्यूटर, ठीक है, ये जो कंप्यूटर कैसे काम कर सकता है, सो ऑपरेशन ऑफ कंप्यूटर, ओके, एंड प्रोडक्शन, तो ये सभी जो है वो केमिस्ट्री वहां पे एप्लीकेबल होती है। दूसरी चीज आपने देखा ही होगा कि इंडस्ट्री जो होती है, इंडस्ट्री विल प्ले, सभी चीज की इंडस्ट्री है वो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है इन इकोनॉमी ऑफ इंडिया। अगर हम बात करें इकोनॉमी की, इंडस्ट्री विल प्ले इंपॉर्टेंट रोल इन इकोनॉमी ऑफ इंडिया। इंडिया की इकोनॉमी में बहुत ही बढ़िया सा रोल प्ले करते हैं। जैसे मैं आपको बात बताऊं, हर कोई आज सोचो इतना कोरोना का डर फैला हुआ है, फिर भी हमारी गवर्नमेंट सभी इंडस्ट्री को शुरू क्यों रख रही है? पहले तो केस कम थे फिर भी इंडस्ट्री शुरू नहीं की थी। बात ये थी इन्होंने अब जब 2 महीने बंद रखी इंडस्ट्री, बहुत ही इकोनॉमी लॉस हुआ है, सबके पास पैसे की तंगी आ गई है, पैसे के लिए जो है इंसान अभी इंडस्ट्री ओपन कर रहे हैं। तो बात है अगर केमिकल इंडस्ट्री है तभी इंडिया की इकोनॉमी चल सकती है, समझ रहे हो आप बात पूरी अच्छी तरह से। तो कौन कौन सी इंडस्ट्री है, तो आप देखो जैसे मैं आपको बात करूं, आप सुबह अर्ली मॉर्निंग उठते हो वहां से आप इसका यूज करने लगते हो, जैसे शैम्पू है आपके पास, ठीक है, फिर टूथपेस्ट, फिर अशोक लेदर, देन आई कैन से चलो थोड़ी टेक्स्ट बुक भी देखते हैं, फर्टिलाइजर्स, की इंडस्ट्री होती है, ओके, फिर अल्कलीज, फिर एसिड्स,
फिर शॉल्स, फिर डाइज, फिर पॉलीमर, ड्रग्स, ओके। सो ये सभी जो है मेडिसिन, ये सभी जो है ये सभी केमिस्ट्री के अंडर ही तो आती है बच्चों। ये सभी हम केमिकली तो यूज करते हैं, और ये केमिकल को बनाने के लिए भी तो पूरी पूरी इंडस्ट्री होती है। समझ रहे हो आप पूरी बात? चलो अब अगर मैं दूसरी बात करूँ आपको अच्छे से समझाने के लिए, तो अगर मैं आपको समझाने के लिए दूसरी अच्छे से बात करूँ, तो रोटी कपड़ा मकान अगर आप देखो तब भी हम लोग क्या कर सकते हैं, रोटी कपड़ा और अगर मकान की बात करें तब भी हम अच्छे से आप समझ सकते हो कि अगर हम लोग यहाँ पे बात करें रोटी कपड़ा मकान की तब भी जो है कोई दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है, यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो कि यहाँ पे हम लोग अच्छे से अगर समझने की बात करें तो केमिस्ट्री प्रोवाइड्स मेथड फॉर द आइसोलेशन ऑफ लाइफ सेविंग ड्रग्स, जो आपकी लाइफ सेविंग ड्रग है वो बनाने के लिए भी केमिस्ट्री काम में आती है। अभी कोरोना के लिए जैसे काम में आ रही है केमिस्ट्री, सभी जो साइंटिस्ट है वो ड्रग के लिए क्या कर रहे हैं, बेताब हो रहे हैं, फार्मासिस्ट जो काम कर रहे हैं। ओके, अब हम बात करें तो सिस्प्लेटिन जो है, ओके अगर हम लोग बात करें तो सिस्प्लेटिन एंड टैक्सोल, सिस्प्लेटिन एंड टैक्सोल जो है वो क्या होगा, सिस्प्लेटिन एंड टैक्सोल्स आर वेरी वेरी इफेक्टिव इन कैंसर थेरापी, ओके आर वेरी वेरी इफेक्टिव इन कैंसर थेरापी। ओके नेक्स्ट थिंग, आपको ये चीज याद ही रखनी है अच्छे से। ओके नई स्लाइड लेते हैं हम लोग, तो यहाँ पे भी आप देख सकते हो बच्चों कि सिस्प्लेटिन है, कैंसर जो है उसकी दवाइयाँ कौन सी है बच्चों, कैंसर के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं बच्चों, सिस्प्लेटिन है और दूसरा कौन है बताओ, सिस्प्लेटिन और दूसरी जो है वो है टैक्सोल। तो ये जो दोनों दवाइयाँ है दे आर मोस्ट टाइम भी MCQ, ओके ये जो दोनों दवाइयाँ है कैंसर एंड सिस्प्लेटिन, ये जो दोनों दवाइयाँ है वो हम लोग क्या बोल सकते हैं भाई, बहुत ही अच्छे से काम कर रही है। ठीक है, कैंसर में एड्स है, एड्स एड्स के लिए एक दवाई है AZT, एजिडो थायमिडिन, ये जो दवाई है वो किसके लिए हम लोग काम करते हैं बच्चों, एड्स के लिए हम लोग इसको अच्छे से काम करते हैं, यूज करते हैं इन द सेंस। ओके सो देयर आर लॉट्स ऑफ मेडिसिंस व्हिच आर यूज्ड इन केमिस्ट्री एंड दे आर द आई कैन से प्रोडक्ट ऑफ केमिस्ट्री। ओके राइट नाउ फॉर द कोरोना ऑल द साइंटिस्ट आर सर्चिंग फॉर द ड्रग, सो इवन केमिस्ट्री विल प्ले वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन द प्रिपरेशन ऑफ COVID-19 मेडिसिन। थैंक यू, वी विल स्टार्ट अवर नेक्स्ट लेक्चर, आई विल पोस्ट इट आफ्टर 6 PM, सो प्लीज वेट फॉर दैट। ओके एंड यू विल गेट टूडे ऑनली, सो डोंट वरी अबाउट दैट। ओके नाइस टू मीट यू, इन नेक्स्ट लेक्चर वी विल सी अबाउट सम ड्रॉबैक्स ऑफ केमिस्ट्री एंड अबाउट द मैटर्स। थैंक यू वेरी मच। अगर आपको कोई बात समझ में नहीं आ रही है यू कैन व्हाट्सएप मी। थैंक यू।